सैमसंग J7 का जैक निकालेंगे। मदरबोर्ड जैक खोल के रख रखा है। मशीन चालू कर लिया। इसकी हीटिंग पहुंचाएंगे हम 400, 400 450 और एयर 5 पे। इसका हम जैक निकालेंगे। जैक निकल गया। इस पर पेस्ट लगा के आयरन लगाएंगे। पेस्ट लगा दिया पहले मैंने, आप भी लगा लेना। सोल्डरिंग लगाने के बाद जैक जल्दी चिपक जाता है। इसमें छेद करेंगे। दो तरह से छेद होता है, फूंक मार के भी छेद कर सकते हैं हम, और चिमटी की जो नोक होती है उससे भी छेद कर सकते हैं। अभी करके दिखाऊंगा मैं आपको। आयरन रखा पहले कुन्ने पे, चिमटी लगाई, छेद हो गया। सबसे आसान तरीका, इससे भी आसान है फूंक मार के, वो दोबारा बताऊंगा। चारों तरफ ऐसे ही कर लेंगे हम। ये होगी दोनों तरफ। चारों पिन साफ हो गए होंगे, चारों छेद खुल गए इसके। अब चेक रखेंगे इसके ऊपर और सोल्डरिंग मारेंगे। और पेस्ट लगा के सोल्डरिंग लगा देंगे। ये सोल्ड कर देंगे हम चारों। सही से सोल्डरिंग कर लेना। पेस्ट लगाना सही से कर लेना, यानी कि खुलनी चाहिए। इसके ऊपर से भी सोल्डरिंग मार देंगे, सही से बैठेगा। सैमसंग का जैक है J7। वीडियो अच्छी लगे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। तो इसके पीछे जो 5 प्रिंट होते हैं, 5 से इस पर पेस्ट लगा के सोल्डरिंग करेंगे। अच्छे से पेस्ट लगा के, छोटा वाला आयरन हो बड़ा वाला आयरन हो कोई भी हो, छोटे वाले आयरन से सही लग जाते हैं। मार्केट में 80-90 रुपये का आयरन मिल जाता है ये वाला, इसे सही लग जाते हैं। बारीक से बारीक तांके लग जाते हैं। एक भी प्रिंट रह ना जाए, सब में अच्छे से सोल्डरिंग लगा के तांके लगा लेना। थिनर लगा के इसे अच्छे से साफ कर लेना है। वो जो सोल्डरिंग पेस्ट होता है वो रह जाता है थोड़ा बहुत, साफ हो जाए। इसके पीछे पेस्ट लगाएंगे, जैक खुले ना यहाँ से, फिर इस पर सोल्डरिंग मार देंगे। सोल्डरिंग मारने के बाद मजबूत हो जाएगा जैक, खुलता नहीं है नीचे से, जो बीच का होता है ना वो खुलेगा नहीं। ये हो गया जैक मजबूत है एकदम। अब इसको चेक करके भी बताऊंगा मैं। मल्टीमीटर लेंगे, इसको 20 पे सेट करेंगे। ये हो गया। अब इससे चेक कराऊंगा आपको मैं। 20 की रेंज में सेट कर लेना इसे। चार्जिंग लगा लिया हमने। रीडिंग आएगी इस पर 3 पॉइंट से ऊपर आनी चाहिए। फोर पॉइंट 16 आ रही है, यानी चार्जिंग हमारा जैक सही हो गया। आप भी आसानी से कर सकते हैं। इसको पैक करेंगे। चार्जिंग करके दिखाऊंगा मैं आपको। चार्जिंग हो रहा है।